नमस्कार। कल्पनास फिटनेस शैली में आपका स्वागत है। मैं कल्पना राठौड़, एक्यूप्रेशर एक्यूपंक्चर थेरेपिस्ट, डिप्लोमा इन अल्टरनेटिव मेडिसिन। सर्दी, खांसी, जुकाम, कफ का बहुत अधिक बनना, कुछ लोगों को ऐसा होता है मौसम परिवर्तित हुआ नहीं, नाक बहने लगती है, कफ बहुत अधिक आता है, खांसी होती है, सूखी खांसी, कफ वाली खांसी। और आज जो मैं आपको उपाय बता रही हूँ वह बच्चों से लेकर बुजुर्ग तक सभी ले सकते हैं। उपाय बहुत ही आसान है। और यदि आप अपने आप को ठंड में ऐसा लगता है कि फेफड़े को मजबूत करना चाहते हैं, अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाना चाहते हैं, तब भी प्रतिदिन आप इसका मॉर्निंग में सेवन कर लीजिए। ब्रेकफास्ट के साथ में आप इसे ऐड कर दीजिए। फिर देखिए कितने सुंदर आपको रिजल्ट मिलेंगे। आपके फेफड़े भी स्ट्रांग होंगे और आपकी इम्यूनिटी भी बूस्ट होगी। और जो पेय मैं आपको बता रही हूँ, यह पतला दलिया जिसे कहते हैं, टेस्ट में भी बहुत ही टेस्टी है और कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आप इसे हमेशा ले सकते हैं। इसके लिए आपको सिर्फ और सिर्फ 1 चम्मच बाजरे का आटा ले लेना है। चम्मच आपको मीडियम साइज़ का लेना है, जैसे ये छोटा चम्मच है। 1 चम्मच आप बाजरे का आटा ले लीजिए और इसमें आपको 1.5 चम्मच गुड़ लेना है। गुड़ को पहले आपको इसको दोनों को मिक्स नहीं करना है। 1 चम्मच आपको बाजरे का आटा ले लेना है, आधा चम्मच आपको घी लेना है और बाजरे के आटे और घी को किसी बर्तन में डालकर धीमे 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 उसे हल्का गुलाबी कर लीजिए। 2 से 5 मिनट के अंदर वह हल्का गुलाबी हो जाता है। बहुत लंबे समय तक इसको नहीं सेकना है आपको। और फिर 2-3 मिनट में जब यह हल्का गुलाबी हो जाए, तब आपको इसमें 1 कप पानी, आप थोड़ा बड़े साइज़ का कप ले लीजिए और 1 कप पानी इसमें मिला दीजिए और 1.5 चम्मच, इसी चम्मच से, जिस चम्मच से आपने आटे को लिया है, 1.5 चम्मच गुड़ उसमें डाल दीजिए और फिर उसे अच्छी तरह उबालिए। और लास्ट में 1/4 चम्मच हल्दी, या आप इसे 1/4 चम्मच छोटी चम्मच से डालना है, या चुटकी के नाप से लेंगे तो 3 चुटकी आपको हल्दी इसमें डाल देना है और 2 चुटकी काली मिर्च का पाउडर उसे इसमें मिला दीजिए और अच्छी तरह मिलाकर इसे गरम गरम, जैसे अपन चाय पीते हैं ना, शिप शिप करके पी लीजिए। यदि आप इसे ब्रेकफास्ट में प्रतिदिन शामिल कर लेते हैं, फिर देखिए आपको न सर्दी, खांसी, कफ कोई प्रॉब्लम ही नहीं रहेगी और आपका इम्यून सिस्टम भी बूस्ट होगा। बहुत ही आसान उपाय है, पीने में भी टेस्ट। चाय की जगह इसे चालू कर दीजिए। फिर देखिए, कमेंट्स कर मुझे ज़रूर बताइए कि यह छोटा सा उपाय आपके इम्यून को कैसे बूस्ट कर रहा है और आपके सर्दी खांसी को हमेशा के लिए। यदि आपको बार बार सर्दी खांसी जुकाम हो रही है तो इसे प्रतिदिन ही लेना स्टार्ट कर दीजिए। और ठंड के सीजन में एटलीस्ट 4 महीने आप इसे ज़रूर लीजिए। स्वस्थ रहें, मस्त रहें, खुश रहें, इसी शुभकामना के साथ फिर मिलेंगे। नमस्कार।